हेलो गाइस, मेरा नाम शनाया है। आज की वीडियो में हम बात करते हैं कि आपके पास जो भी वॉइस मैसेज आता है उसमें कभी कभी आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, जैसे कि मैं आपको एक बताती हूँ। ठीक है, जैसे कि हमने प्ले करा, इसमें आवाज़ नहीं आती है। हम भी किसी को वॉइस मैसेज करते हैं तो ये आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि इसकी जो प्रॉब्लम होती है वो सेटिंग जो होती है मैं आपको बताऊँगी कैसे कैसे करना है वो आप। ठीक है, चलो चलते हैं, मैं आपको बताती हूँ। गाइस, वीडियो पे आई गई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आपको रोज़ रोज़ ऐसी ऐसी नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिलती रहेगी। ठीक है, ये अपना व्हाट्सअप है, ये देखिए। ठीक है, यहाँ से आप डायरेक्ट गए सेटिंग में, आपके हर एक फ़ोन में यही सिस्टम वर्क करेगा। ठीक है, जो मैं आपको बता रही हूँ सभी के फ़ोन में वो सेटिंग के जो ऑप्शन है वो थोड़े से आगे पीछे हो सकते हैं, अदरवाइज़ बाकी सब सेम रहेगा। ठीक है, हम लोग यहाँ जैसे सेटिंग में आ गए हैं, ये देखिए। ठीक है, यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल रहा है सीधा सीधा ऐप्स का। ठीक है, ये देखिए ऐप्स। ठीक है, यहाँ पर आप डायरेक्ट क्लिक कीजिए। ठीक है, यहाँ आपको ये आपको ऑप्शन बाहर से भी मिल जाएगा, मैं आपको आगे बताती हूँ कि कैसे आपको ये आगे ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे वो है। ठीक है, ऑप्शन मिलेंगे यहाँ आपको। यहाँ पर मैनेज ऐप में क्लिक करना है। ठीक है, मैनेज ऐप में क्लिक करने के लिए हम व्हाट्सअप की सेटिंग की बात करें तो व्हाट्सअप पे आ जाते हैं। देखिए, यहाँ सारी ऐप जितनी भी आपने डाउनलोड करी हुई है वो आपको सब यहाँ देखने को मिलेंगी। ये देखिए, हम व्हाट्सअप की बात करें तो व्हाट्सअप देखते हैं कहाँ है। ये देखिए, हमारा ये व्हाट्सअप आ गया। ये देखिए व्हाट्सअप। ठीक है, व्हाट्सअप बिजनेस में यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं। ठीक है, आपको मैं सीधे सीधे बताती हूँ। ठीक है, यहाँ पर एक परमिशन का ऑप्शन मिल रहा है। ठीक है, देखिए ये देखिए ऐप परमिशन। ठीक है, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। ऐप परमिशन में क्लिक करने के बाद जो भी आपके जो वॉइस कॉल में जो मैसेज जो है जो आपको सुनाई नहीं दे रहे, इसमें प्रॉपर वॉइस नहीं आ रही है, वो यहाँ से आपको अलाउ करने पड़ेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पर और भी बहुत चीज़ें कॉल नहीं आ रही होगी तो ये अलाउ नहीं होगा। ठीक है, मैंने अलाउ कर रखा है। जैसे आपके में यहाँ डोंट अलाउ होगा तो आपको अलाउ करना है। ठीक है, यहाँ बैक आते हैं। ठीक है, यहाँ कैमरा, जैसे यहाँ पर वीडियो कॉल नहीं हो रही है। ठीक है, वीडियो कॉल में अलाउ करो। ठीक है, इसमें डोंट अलाउ और आस्क एवरी टाइम और अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप। ठीक है, आपको इसमें क्लिक करना है। पहले वाले में ऐसे बैक होते हैं फिर। ठीक है, हम माइक्रोफोन की बात कर रहे थे। ठीक, क्योंकि उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, इसमें परमिशन मांग रहे हैं। ठीक है, तो डोंट अलाउ कर रखा होगा आपने, ये आस्क एवरी टाइम आपको करना है अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप। ठीक है, जब भी हमें कोई मैसेज भेजेगा तो हम उसमें क्लिक करेंगे तो उसमें तुरंत आवाज़ जाएगी। ठीक है गाइस, यहाँ पर जितने भी फाइल्स मीडिया की है, कोई भी अगर आपके फ़ोन में कोई भी फाइल भेजता है तो वो तुरंत डाउनलोड जैसे करने के लिए आप क्लिक करोगे तो वो डाउनलोड हो जाए, तो वो अलाउ एक्सेस करना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो गाइस अगर आप ये सेटिंग कर लोगे इजीली जैसे मैंने स्टेप बताया है आपको, ठीक है, तो आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम।